आप शांत बैठे होते हैं और अचानक छींक आने लगती है। ज्यादातर लोग सोचते हैं कि इसे रोक देने से ये चली जाएगी, लेकिन असल में ऐसा बिल्कुल नहीं होता। आपके शरीर के अंदर दबाव तेजी से बढ़ने लगता है। जो हवा बाहर निकलनी चाहिए वो अंदर ही वापस चली जाती है। ये दबाव आपके साइनस, गले और कानों तक पहुंचता है। कुछ मामलों में छोटी रक्त वाहिकाएं भी फट सकती हैं। आपके कानों पर खतरनाक दबाव पड़ता है। कई लोगों को अचानक चक्कर भी आ सकते हैं। आपका शरीर छींक इसलिए बनाता है खुद को बचाने के लिए। तो जब आप इसे रोकते हैं ये ताकत गलत जगह चली जाती है